सुनिए, नाश्ता कर लीजिए। तुझसे कितनी बार मना किया है अपनी काली सी शक्ल लेके मेरे सामने मत आया कर। अरे ईशान भाई, जब शादी किया था जब भी तो ऐसी होगी। 1 महीने से सर का दर्द नहीं जा रहा, दवाई दिला दीजिए। आप भी चलिए। मुझे देख और अपनी शक्ल देख। अरे ईशान भाई, शादी से पहले क्या वो कटरीना कैफ लगती थी। शादी की है माँ बाप ने, मेरी पसंद से नहीं हुई। तेरी शक्ल। अरे क्या हुआ? डॉक्टर, अपनी दवाई इन्हें दे देते। अरे वाह मैडम, सर दर्द की दवा पैरालाइज के मरीज को दे कौन है दिया। ये लोग? शुक्र है आपने कहाँ इनको से आते हैं? टाइम से गोली दे दी, वरना जान जा सकती थी। इनको पैरालाइज हो गया। बंद करो हाथ जोड़ के, मैं